फ्रेंड, कैसे हो आप लोग। मैं हूँ आपका यारों का यार प्रशांत कुमार और आप देख रहे हैं मेरे चैनल पीके जोन। आज एक राइड पे गया था तो वहाँ पर आने से मैं बहुत ज़्यादा टायर्ड हो गया था और यहाँ पर बैठ के वीडियो एडिट कर रहा हूँ। आज अच्छा लगा राइड गया था और मैंने जो वीडियो बनाया है बाद में देखेंगे, वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो में कोई एक्चुअली नेचर का मज़ा ले रहा था, इसलिए मैंने हेलमेट नहीं पहना था। तो कुछ चालान वालन नहीं कटा है मेरा गाड़ी का, बस थोड़ी देर के लिए हेलमेट उतार दिया था, उतार के रख दिया था पीछे और गाड़ी का मज़ा लिया था और राइड का मज़ा लिया था मैंने। और देखिए, चलो आ जाइए। देखा फ्रेंड्स, मैं राइड का मजा ले रहा था इसलिए मैं हेलमेट उतार दे रहा, इसलिए हेलमेट उतारा नहीं था, इसलिए रास्ता खाली था, इसलिए मैं थोड़ी देर के लिए बस कुछ सेकंड के लिए मैं हेलमेट निकाल दिया था और नेचर का मज़ा ले रहा था। लेकिन आप सबको फ्रेंड्स मैं बता रहा हूँ, जब भी आप ट्रैवल करते हो तो सेफ्टी मेजर पर अपना ध्यान रखिएगा। आप खुद का सेफ्टी के लिए रखेंगे और गाड़ी का भी, गाड़ी का आप दोनों, आप गाड़ी पर ट्रैवल कर रहे हो तो उसका आप टायर का प्रेशर कितना है, फ्यूल है कि नहीं है और बाकी जो एक्स्ट्रा और आपके लिए मैंने शूज़ पहनना ज़रूरी है और हेलमेट पहनना ज़रूरी है, हाथ में ग्लव्स पहनना ज़रूरी है। तो आप जो आप सुपर बाइक और स्पीड बाइक चला रहे हो तो ये सब छोटी छोटी मेजर ध्यान रखिएगा। और क्या बोलो, सेफ ड्राइव सेफ लाइफ। थैंक यू सर। प्लीज़ जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और फॉलो कर देना प्लीज़। थैंक यू। पीके जो ना।